हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप। आज की वीडियो में हम सीखेंगे ट्रांसपोर्ट्स नेम। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और हाँ, वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दिस इज अ एयरप्लेन। एयरप्लेन को हिंदी में हवाई जहाज कहते हैं। हवाई जहाज। दिस इज अ हेलीकॉप्टर। हेलीकॉप्टर को हिंदी में हेलीकॉप्टर कहते हैं। हेलीकॉप्टर। दिस इज अ हॉट एयर बलून। इसको हिंदी में गर्म हवा का गुब्बारा कहते हैं। दिस इज अ रॉकेट। रॉकेट को हिंदी में रॉकेट कहते हैं। रॉकेट। दिस इज अ जेट। जेट को हिंदी में जेट विमान कहते हैं। जेट विमान। दिस इज अ शिप। शिप को हिंदी में पानी का जहाज कहते हैं। दिस इज अ सेल बोट। सेल बोट को हिंदी में पाल नाव कहते हैं। पाल नाव। दिस इज अ बोट। बोट को हिंदी में नाव कहते हैं। नाव। दिस इज अ सबमरीन। सबमरीन को हिंदी में पनडुब्बी कहते हैं। पनडुब्बी। दिस इज अ इनफ्लेटेबल राफ्ट। इसको हिंदी में फुलाने वाली नाव कहते हैं। दिस इज अ जेट स्की। जेट स्की को हिंदी में जेट स्की नाव कहते हैं। दिस इज अ कार्गो शिप। कार्गो शिप को हिंदी में मालवाहक जहाज कहते हैं। मालवाहक जहाज। दिस इज अ फिशिंग बोट। फिशिंग बोट को हिंदी में मछली पकड़ने की नाव कहते हैं। दिस इज अ स्नो पिलो ट्रक। इसको हिंदी में बर्फ हटाने का ट्रक कहते हैं। दिस इज अ स्ट्रीट क्लीनिंग ट्रक। इसको हिंदी में सड़क की सफाई करने का ट्रक कहते हैं। दिस इज अ क्रेन ट्रक। इसको हिंदी में क्रेन ट्रक कहते हैं। क्रेन ट्रक। दिस इज अ फॉक लेफ्ट। इसको हिंदी में बायां ट्रक कांटा कहते हैं। दिस इज अ एक्सकेवेटर। इसको हिंदी में खुदाई यंत्र कहते हैं। खुदाई यंत्र। दिस इज अ फ्रंट लोडर। इसको हिंदी में फ्रंट लोडर कहते हैं।